मुसफरों द्वारा होबाड़ो मशावे हो तो अरे अगर आज मैं अपनी बात करूं तो मेरी जो है वो ये बैंकॉक से चांगमाई की फ्लाइट थी और वो मैंने दो बार कैंसिल की एक बार जो है वो तीन बजे की थी और उसके बाद जो अभी साढ़े आठ बजे की करवाई वो भी कैंसिल करनी पड़ी अब जो है इसका स्टे का पैसा कौन देगा ना तो जो लाइक वो फ्लाइट का रिफंड दे रहे किसी भी लाइक कोई सुविधा ही नहीं है यहाँ पर ऐसा समझ लो कि बस ऐसे भेड़ बकरियों की तरह पैसे भर दिए और ना हम लोग वापस जा पा रहे और ना यहाँ से आगे जा पा रहे तो इसलिए बहुत ही ज्यादा असुविधा हो रही है तो प्लीज एयरपोर्ट अथॉरिटी अदरवाइज जो एयर इंडिया अगर आप देख रहे हो तो एटलीस्ट कुछ करो क्योंकि यहां पर ऑलमोस्ट सौ से ज्यादा लोग ऐसे ही पड़े पड़े और करोड़ों का नुकसान हो रहा है सुबह से कितने बजे के आए हुए हैं आप हम सुबह साढ़े सात बजे से एयरपोर्ट आए क्योंकि हम बड़ोड़ा से आए थे सबसे पहले फ्लाइट नौ बजे की थी तो हम रात को ही बड़ोड़ा से निकल गए थे एंड मिड वे हमें फर्स्ट नोटिफिकेशन आया के फ्लाइट इज देर टू ट्वेल्व निकल गए थे तो हम एयरपोर्ट आके वेट किया नौ बजे तक तो बैगेज का चेक इन ही चालू नहीं हुआ था तब तक हम बाहर तक बैठे रहे नौ बजे बैगेज चेक इन किया हम यहाँ आए उसके बाद से एक बार फिर से डिले हुआ एक चालीस की हो गई ट्रेन प्लेन उसके बाद एक और बार डिले हुआ उन्होंने बोला तीन बजे उड़ेगा उसके बाद अभी चार बजे का भी आया अब वो बोल रहे हैं कि सेवन फिफ्टी को फ्लाइट आएगी और वो भी वो लिख के देने के लिए कुछ भी रेडी नहीं है वो बोल रहे हैं, हम मैनेज कर रहे हैं सुबह से इश्यूज तीन चार बार चेंज हुए हैं सबसे पहले ऐसा था कि पार्किंग स्पॉट नहीं है इसके लिए लेट हुआ है उसके बाद ऐसा आया कि बर्ड हिट हुआ है इसके लिए हुआ है उसके बाद फ्लाइट नहीं थी वो जो क्लीनिंग हो रही थी पर वो क्लीनिंग नहीं हुई दूसरी फ्लाइट लानी पड़ेगी तो जयपुर से फ्लाइट मंगाई है उसके बाद एक और इश्यू आया कि अभी जयपुर का रन्य क्लोज हो गया है इसलिए वो शाम प्रॉब्लम ये नहीं है प्रॉब्लम ये नहीं है कि इश्यूज आए इश्यूज आते हैं प्रॉब्लम ये है कि कन्वे ठीक से नहीं किया जा रहा है यहाँ पे दिल्ली से आए हुए लोग यहाँ पे सूरत लोकल के लोग यहाँ पे बड़ौदा से अहमदाबाद से सब लोग ये न्यू ईयर्स का टाइम है यहाँ इस समय लोग चार पांच दिन की वेकेशन में जाते हैं तीन तीन गुना रेट्स देते हैं एयरफेयर प्लस होटल्स के किसी को यहाँ से आगे बैंकॉक से वियतनाम जाना है किसी को चाइना जाना है किसी को कहीं जाना है सबकी कनेक्टिविटी खराब हो गई सबकी हर चीज मैस हो गई अगर यही चीज हम लोगों को सुबह बता दी जाती या बारह या एक बजे तक बता दी जाती कि ये प्रॉब्लम है एक्चुअली ये प्रॉब्लम है तो कम से कम बंदा अपना कुछ दूसरा हिसाब किताब लगा लेता है लेकिन कुछ नहीं दे मेकिंग फूल फूल अस देर इज वीडियो लाइक दे

એનું કઈ અપડેટ બ્યુરો રિપોર્ટ ન્યૂઝ સુરત અમારી તમામ માહિતી થી અપડેટ રહેવા માટે જોડાયેલા રહો એસ ન્યૂઝ સાથે